हेलो फ्रेंड, नमस्कार। स्वागत है आपका आज हमारे चैनल में। आज हम आपको दिखा रहे हैं चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट, जिसमें पैरासीटामोल, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, कैफीन, डेफेनाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है। बात करें इसके इस्तेमाल की, तो इसका इस्तेमाल सर्दी, खांसी, जुकाम के लक्षणों में किया जाता है, जैसे नाक का बहना, नाक का बंद हो जाना, आँखों से पानी का आना, गले में जकड़न एवं खराश हो जाना जैसी समस्याओं में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको इस प्रकार की कोई समस्या है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस्तेमाल करें।